ऐसे। ठीक है दोस्तों, इस हाथ से त्रिकोणासन कैसे किया जाता है, ऐसे। फिर दोस्तों त्रिकोणासन कैसे करते हैं, देखिए दोस्तों, देखिए अपने एक पैर को आगे ले जाओ और इस हाथ को ऐसे ले जाओ, ऐसे। देखिए ताड़ासन, ये वाला पैर यहाँ रखना और अपने दोनों हाथ को ऐसे धीरे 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 इस तरह से ऊपर ले जाना, ऐसे। कुछ देर होल्ड करके रखना और फिर आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे। ठीक है, ताड़ासन कैसे किया जाता है, ऐसे। देखिए दोस्तों योगा टिप्स, योगा टिप्स में क्या होगा, ऐसे। ऐसे घुमा, ठीक है दोस्तों योगा टिप्स, ऐसे हाथ को ले जाए, ऐसे धीरे धीरे, ऐसे। फिर इस वाले हाथ को ऐसे ले जाए। देखिए दोस्तों आज हम करने वाले योगा। तो दोस्तों योगा शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। और देखिए दोस्तों, देखिए बहुत ही इम्पोर्टेंट योगा, ऐसे। तो दोस्तों इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।